चमचमपुर नाम का एक छोटा सा रंगीन और चहल पहल वाला शहर था। वहाँ हर गली में हंसी गूंजती थी और हर छत पर पतंगे उड़ती थीं। होली का त्योहार आने वाला था, इसलिए पूरा शहर रंगों और मिठाइयों की खुशबू से महक रहा था। टिंकू को इस बार भी गुजिया और ठंडाई का इंतजार था। पिंकू के दिमाग में फिर एक नया आइडिया घूम रहा था। उसने ठान लिया कि इस बार होली कुछ अलग होगी। पिंकू ने सोचा कि क्यों ना एक रंगों का रॉकेट बनाया जाए, ऐसा रॉकेट जो आसमान में जाकर फूटे और फूलों जैसे हल्के हल्के रंग बरसा दे। उसे लगा कि इससे पूरी होली जादुई बन जाएगी। टिंकू को रॉकेट से ज्यादा गुजिया की चिंता थी, लेकिन दोस्ती के लिए वो भी मदद करने लगा। दोनों ने पुराने डिब्बे, रंगीन कागज, छोटी मोटर और पंखे जोड़कर एक अनोखा रंगों का रॉकेट तैयार किया। होली की सुबह आई, ढोल बजने लगे, बच्चे मैदान में इकट्ठा हो गए। टिंकू और पिंकू अपना रॉकेट लेकर पहुंचे। सबकी नजरें उन पर थीं। रॉकेट जमीन पर रखा गया, बटन दबाया गया। पहले हल्की सी सीटी की आवाज आई, फिर रॉकेट धीरे धीरे ऊपर उठा। बच्चे खुशी से कूदने लगे, लेकिन तभी रॉकेट अचानक घूम गया और पास की पानी की टंकी से टकरा गया। टंकी का ढक्कन खुल गया और सारा रंग मिला पानी नीचे गिरने लगा। कुछ ही मिनटों में पूरा मैदान गीले रंगीन पानी से भर गया। बच्चे फिसलने लगे। टिंकू भी फिसलकर सीधे एक बड़े रंग के गड्ढे में जा गिरा। पिंकू भी पीछे पीछे फिसल गया। कुछ बड़े लोग नाराज हो गए। पिंकू का चेहरा उतर गया। उसे लगा उसने सबकी होली खराब कर दी। टिंकू को भी बुरा लगा। तभी छोटी गुड़िया खिलखिलाकर हंस पड़ी। फिर दूसरे बच्चे भी हंसने लगे। गीला मैदान अब एक बड़ा सा रंगीन तालाब बन चुका था। बच्चे उसमें छप छप करने लगे। टिंकू भी उठकर नाचने लगा। उसके गोल गालों से रंग टपक रहा था। पिंकू ने देखा कि सब बच्चे और ज्यादा मजा कर रहे हैं। दोनों ने मिलकर पानी को एक तरफ बहाने की कोशिश की, ताकि कोई गिरकर चोटिल न हो। उन्होंने छोटे बच्चों को संभाला। टिंकू ने अपने घर से बची हुई गुजिया भी सबको बांटी। धीरे धीरे जो लोग नाराज थे वे भी मुस्कुरा उठे। मैदान रंगों की झील बन चुका था, लेकिन उसमें हंसी की लहरें दौड़ रही थीं। शाम होते होते पूरा चमचमपुर रंगों में भीगा हुआ था। सूरज ढल रहा था और आसमान हल्का नारंगी हो गया था। टिंकू और पिंकू थके हुए थे, लेकिन उनके दिल खुश थे। उन्हें समझ आ गया था कि कभी-कभी गलती से भी खुशियां जन्म ले लेती हैं। त्योहार की असली खुशी बड़े दिखावे या अनोखे प्रयोग में नहीं होती। असली खुशी साथ मिलकर खेलने, गलती से सीखने और सबका ख्याल रखने में होती है। जब दिल साफ हो तो हर रंग खूबसूरत बन जाता है। चमचमपुर नाम का एक छोटा सा रंगीन और चहल पहल वाला शहर था। वहाँ हर गली में हंसी गूंजती थी और हर छत पर पतंगे उड़ती थीं। होली का त्योहार आने वाला था, इसलिए पूरा शहर रंगों और मिठाइयों की खुशबू से महक रहा था। टिंकू को इस बार भी गुजिया और ठंडाई का इंतजार था। पिंकू के दिमाग में फिर एक नया आइडिया घूम रहा था। उसने ठान लिया कि इस बार होली कुछ अलग होगी। पिंकू ने सोचा कि क्यों ना एक रंगों का रॉकेट बनाया जाए, ऐसा रॉकेट जो आसमान में जाकर फूटे और फूलों जैसे हल्के हल्के रंग बरसा दे। उसे लगा कि इससे पूरी होली जादुई बन जाएगी। टिंकू को रॉकेट से ज्यादा गुजिया की चिंता थी, लेकिन दोस्ती के लिए वो भी मदद करने लगा। दोनों ने पुराने डिब्बे, रंगीन कागज, छोटी मोटर और पंखे जोड़कर एक अनोखा रंगों का रॉकेट तैयार किया। होली की सुबह आई, ढोल बजने लगे, बच्चे मैदान में इकट्ठा हो गए। टिंकू और पिंकू अपना रॉकेट लेकर पहुंचे। सबकी नजरें उन पर थीं। रॉकेट जमीन पर रखा गया, बटन दबाया गया। पहले हल्की सी सीटी की आवाज आई, फिर रॉकेट धीरे धीरे ऊपर उठा। बच्चे खुशी से कूदने लगे, लेकिन तभी रॉकेट अचानक घूम गया और पास की पानी की टंकी से टकरा गया। टंकी का ढक्कन खुल गया और सारा रंग मिला पानी नीचे गिरने लगा। कुछ ही मिनटों में पूरा मैदान गीले रंगीन पानी से भर गया। बच्चे फिसलने लगे। टिंकू भी फिसलकर सीधे एक बड़े रंग के गड्ढे में जा गिरा। पिंकू भी पीछे पीछे फिसल गया। कुछ बड़े लोग नाराज हो गए। पिंकू का चेहरा उतर गया। उसे लगा उसने सबकी होली खराब कर दी।
टिंकू को भी बुरा लगा। तभी छोटी गुड़िया खिलखिलाकर हंस पड़ी। फिर दूसरे बच्चे भी हंसने लगे। गीला मैदान अब एक बड़ा सा रंगीन तालाब बन चुका था। बच्चे उसमें छप छप करने लगे। टिंकू भी उठकर नाचने लगा। उसके गोल गालों से रंग टपक रहा था। पिंकू ने देखा कि सब बच्चे और ज्यादा मजा कर रहे हैं। दोनों ने मिलकर पानी को एक तरफ बहाने की कोशिश की ताकि कोई गिरकर चोटिल न हो। उन्होंने छोटे बच्चों को संभाला। टिंकू ने अपने घर से बची हुई गुजिया भी सबको बांटी। धीरे धीरे जो लोग नाराज थे वे भी मुस्कुरा उठे। मैदान रंगों की झील बन चुका था, लेकिन उसमें हंसी की लहरें दौड़ रही थीं। शाम होते होते पूरा चमचमपुर रंगों में भीगा हुआ था। सूरज ढल रहा था और आसमान हल्का नारंगी हो गया था। टिंकू और पिंकू थके हुए थे, लेकिन उनके दिल खुश थे। उन्हें समझ आ गया था कि कभी-कभी गलती से भी खुशियां जन्म ले लेती हैं। त्योहार की असली खुशी बड़े दिखावे या अनोखे प्रयोग में नहीं होती। असली खुशी साथ मिलकर खेलने, गलती से सीखने और सबका ख्याल रखने में होती है। जब दिल साफ हो तो हर रंग खूबसूरत बन जाता है। चमचमपुर नाम का एक छोटा सा रंगीन और चहल पहल वाला शहर था। वहाँ हर गली में हंसी गूंजती थी और हर छत पर पतंगे उड़ती थीं। होली का त्योहार आने वाला था, इसलिए पूरा शहर रंगों और मिठाइयों की खुशबू से महक रहा था। टिंकू को इस बार भी गुजिया और ठंडाई का इंतजार था। पिंकू के दिमाग में फिर एक नया आइडिया घूम रहा था। उसने ठान लिया कि इस बार होली कुछ अलग होगी। पिंकू ने सोचा कि क्यों ना एक रंगों का रॉकेट बनाया जाए। ऐसा रॉकेट जो आसमान में जाकर फूटे और फूलों जैसे हल्के हल्के रंग बरसा दे। उसे लगा कि इससे पूरी होली जादुई बन जाएगी। टिंकू को रॉकेट से ज्यादा गुजिया की चिंता थी, लेकिन दोस्ती के लिए वो भी मदद करने लगा। दोनों ने पुराने डिब्बे, रंगीन कागज, छोटी मोटर और पंखे जोड़कर एक अनोखा रंगों का रॉकेट तैयार किया। होली की सुबह आई, ढोल बजने लगे, बच्चे मैदान में इकट्ठा हो गए। टिंकू और पिंकू अपना रॉकेट लेकर पहुंचे। सबकी नजरें उन पर थीं। रॉकेट जमीन पर रखा गया, बटन दबाया गया। पहले हल्की सी सीटी की आवाज आई, फिर रॉकेट धीरे धीरे ऊपर उठा। बच्चे खुशी से कूदने लगे। लेकिन तभी रॉकेट अचानक घूम गया और पास की पानी की टंकी से टकरा गया। टंकी का ढक्कन खुल गया और सारा रंग मिला पानी नीचे गिरने लगा। कुछ ही मिनटों में पूरा मैदान गीले रंगीन पानी से भर गया। बच्चे फिसलने लगे। टिंकू भी फिसलकर सीधे एक बड़े रंग के गड्ढे में जा गिरा। पिंकू भी पीछे पीछे फिसल गया। कुछ बड़े लोग नाराज हो गए। पिंकू का चेहरा उतर गया। उसे लगा उसने सबकी होली खराब कर दी। टिंकू को भी बुरा लगा। तभी छोटी गुड़िया खिलखिलाकर हंस पड़ी। फिर दूसरे बच्चे भी हंसने लगे। गीला मैदान अब एक बड़ा सा रंगीन तालाब बन चुका था। बच्चे उसमें छप छप करने लगे। टिंकू भी उठकर नाचने लगा। उसके गोल गालों से रंग टपक रहा था। पिंकू ने देखा कि सब बच्चे और ज्यादा मजा कर रहे हैं। दोनों ने मिलकर पानी को एक तरफ बहाने की कोशिश की ताकि कोई गिरकर चोटिल न हो। उन्होंने छोटे बच्चों को संभाला। टिंकू ने अपने घर से बची हुई गुजिया भी सबको बांटी। धीरे धीरे जो लोग नाराज थे वे भी मुस्कुरा उठे। मैदान रंगों की झील बन चुका था, लेकिन उसमें हंसी की लहरें दौड़ रही थीं। शाम होते होते पूरा चमचमपुर रंगों में भीगा हुआ था। सूरज ढल रहा था और आसमान हल्का नारंगी हो गया था। टिंकू और पिंकू थके हुए थे, लेकिन उनके दिल खुश थे। उन्हें समझ आ गया था कि कभी-कभी गलती से भी खुशियां जन्म ले लेती हैं। त्योहार की असली खुशी बड़े दिखावे या अनोखे प्रयोग में नहीं होती। असली खुशी साथ मिलकर खेलने, गलती से सीखने और सबका ख्याल रखने में होती है। जब दिल साफ हो तो हर रंग खूबसूरत बन जाता है।